अभी ना हमारी सरकार इसी में परेशान है कि कुत्तों को कैसे पकड़ा जाए। जो सड़क पे कुत्ते घूमते रहते हैं, किसी को भी काट लेते हैं, रेबीज तक हो सकता है। अब इसका फायदा ना कंपनी वाले बहुत अच्छे तरीके से उठा रहे हैं। ध्यान से सुनना, आप हो क्या रहा था कि जो बड़े बड़े कंपनियां होती हैं अपने आप को प्रमोट करने के लिए लाखों खर्च करती है, बड़े बड़े रोड्स पे, बड़े बड़े बिल्डिंग्स पे ऐसे बिलबोर्ड लगाती है ताकि लोगों के नजर में आ सके, जिससे ना बार बार लोग इनको देखें और इनके सामान को खरीदे। और अभी ना यही मार्केटिंग बजट कम करने के लिए ना ये लोग कुत्तों को हायर कर रहे हैं और कुत्तों के लिए ना कुछ ऐसे टी शर्ट बनवा रहे हैं जिसपे इनके कंपनी का लोगो हो और इसे कुत्ते को पहनवा कर गली में छोड़ दे रहे हैं। हर गली में कुत्ते घूम घूम कर इनका प्रमोशन कर रहे हैं। अब आप बताओ, क्या आप ऐसी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी सोच सकते हो?